हाँ मेरी गुड़िया रानी, आज तुम्हारे लिए मैं बहुत सारा चॉकलेट लेके आऊंगा। आप मेरे वर्ल्ड के सबसे बेस्ट पापा हो। आई लव यू पापा, आई लव यू। बाय बाय मेरी गुड़िया बेटी। Oh no! तुम आज यहाँ से नहीं जा सकते हो। मुझे यहाँ से जाने दो। आज मेरी गुड़िया बेटी के लिए बहुत सारा चॉकलेट लेके जाना है। मेरा रास्ता छोड़ दो। तुम्हारा रास्ता मैं छोड़ दूंगी, लेकिन उसके बदले मुझे गिफ्ट चाहिए। तुमको क्या चाहिए बोलो। ठीक है, मैं गिफ्ट लेके आता हूँ। मैंने अपने साथ बहुत सारा गिफ्ट ले लिया है। अभी मुझे कोई नहीं रास्ता रोक सकता है। मैं सबको एक एक करके गिफ्ट दे दूंगा। चलो अभी आगे बढ़ता हूँ मैं। वाह, तुम तो बहुत जल्दी गिफ्ट लेके आ गए। वाह, मुझे जल्दी से गिफ्ट दो, जल्दी से दो। मुझे मोबाइल फोन देना, मोबाइल फोन। जल्दी से दो गिफ्ट, जल्दी से दो। थैंक यू सो मच, मुझे ये बहुत पसंद आया। मेरी तरफ से आपके लिए चॉकलेट। अभी आप यहाँ से जा सकते हो। थैंक यू चॉकलेट के लिए। कौन हो तुम? यहाँ पर क्यों आए हो? ये मेरा रास्ता है। तुमको आज यहाँ से मैं नहीं जाने दूंगी। तुमको मैं खा जाऊंगी। मुझे यहाँ से जाने दो। आज मेरी गुड़िया बेटी के लिए बहुत सारा चॉकलेट लेके जाना है। मेरा रास्ता छोड़ दो। ठीक है, तुम्हारा रास्ता मैं छोड़ देती हूँ, लेकिन उसके बदले मुझे गिफ्ट दो। थैंक यू सो मच, ये मुझे बहुत पसंद आया है। अभी आप इस रास्ते से जा सकते हो। ये लो, मेरी तरफ से आपके लिए चॉकलेट। थैंक यू चॉकलेट के लिए। बाय बाय। Oh no! तुम आज यहाँ से नहीं जा सकते हो। आज तुमको मैं यहाँ से नहीं जाने दूंगी। ये मेरा रास्ता है, मेरा। मुझे यहाँ से जाने दो।
आज मेरी गुड़िया बेटी के लिए बहुत सारा चॉकलेट लेके जाना है। मेरा रास्ता छोड़ दो। अगर तुम्हें मेरी रास्ते से जाना है तो मुझे गिफ्ट देना पड़ेगा। मुझे आपका गिफ्ट बहुत पसंद आया। जॉर्ज, थैंक यू। क्या तुम मेरे साथ खेलोगे? आ जाओ जल्दी से, हम लोग खेलते हैं। मेरी तरफ से आपके लिए ये चॉकलेट। ओके, आप जा सकते हो। थैंक यू चॉकलेट के लिए। चलो जॉर्ज, हम दोनों अभी खेलते हैं। चलो। आज मुझे बहुत सारा चॉकलेट मिला है। मेरी गुड़िया बेटी तो आज बहुत खुश हो जाएंगे। पापा तो अभी तक नहीं आया है। मैं कब से इंतजार कर रही हूँ चॉकलेट के लिए। मेरी गुड़िया रानी, ये देखो, आज मैं तुम्हारे लिए कितना सारा चॉकलेट लेके आया हूँ।